नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल की तरफ से सबकी स्वागत है। तो देखिए दोस्तों, मेरे एक्सिस बैंक से एक लेटर मिला है। मैंने एक्सिस बैंक में एएसएपी में एज सुन एज पॉसिबल अकाउंट पे से इंटरनेट बैंकिंग से एक अकाउंट किया था। तो उसके बाद मुझे कुछ दिन बाद ये लेटर मिला। तो चलिए देखते इसके अंदर क्या है। तो देखिए इधर मेरा नाम, एड्रेस सब कुछ लिखा हुआ है। तो खोलते हैं, ज़्यादा देर ना करके देखते हैं इसके अंदर क्या है। बहुत ही ज़्यादा ग्लू से चिपका हुआ है। खुल गया। अब चलिए देखते हैं इसके अंदर क्या है। देखिए दोस्तों, ये लेटर मुझे मिला है एक्सिस बैंक से। तो देखिए मेरा नाम, एड्रेस, इधर क्यूआर कोड सब कुछ लिखा हुआ है। देखिए इसके अंदर क्या है, देखते हैं। एक यूज़र मैनुअल है, लगता है इसके अंदर वो एटीएम है सर। दोस्तों ये देखिए इसके अंदर एटीएम है। मैं थोड़ा सा नंबर हाइड कर लेता हूँ, आप देख सकते हैं, ज़्यादा देख सकते हैं। इधर एटीएम है, ऑनलाइन रिवॉर्ड ऐसे लिखा हुआ है एक्सिस बैंक का। मेरे सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए थोड़ा सा हाइड कर देता हूँ नंबर। यही था लगता है इसके अंदर। और ये लेटर था, ये था इधर चिपका हुआ है, इधर चिप लगा हुआ है, एनएफ से लगा हुआ है। ओके दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सबको। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसके रिगार्डिंग अगर आपकी कोई सवाल है तो कमेंट में ज़रूर बताइए, मैं सबको आंसर दूंगा। और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं बहुत ही हेल्पफुल वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ। थैंक यू।